बिल्कुल संतुष्टि नहीं है। बेटा शहीद हुआ, बहुत माओ के लाल गए, बिल्कुल नहीं संतुष्टि, ना एक भी दिखाया गया। मारा हुआ खाली घरों पे ही छोड़ा गया। अब हम उनके मरने की ना तो डेड बॉडी कोई दिखाई गई, ना उनकी कोई खबर, बिल्कुल नहीं संतुष्टि। बहुत गंभीर है बेटे की। क्या चाहते हैं आप? पाकिस्तानी मरने चाहिए, बदला चाह जो दिखावे टीवी में भी घर पे भी, उन्हें आतंकवादियों को डेड बॉडी जैसे जवानों की दिखाई गई, मरते हुए भी दिखाए गए। वो आतंकवादी भी बीच में घुसता हुआ दिखाएगा, उन्हें तो एक भी नहीं दिखाया उनका तो आतंकवादियों का। ये देखना चाह हम अपनी आंखों से। तो जो ये कार्रवाई की गई है भारत की तरफ से, ये पर्याप्त नहीं है? बिल्कुल नहीं है। ये कार्रवाई करी झूठी है सब, एक नहीं है सही, एक भी। क्या मांग करते हैं आप प्रधानमंत्री से? किस तरह की कार्रवाई चाहते हैं आप? कि पाकिस्तानी मरा जैसे ये दिखाए शहीद मरते हुए, गोलाबारी होते हुए, उन्हें भी इसी तरह दिखाओ। कहाँ इतने पाकिस्तानी गए बदला बेटे का।